शादी वाली वॉशिंग मशीन हो गई है ख़राब और अब लेने जा रही हूँ मैं दूसरी वॉशिंग मशीन 15 साल पुरानी। हाँ, अभी उसकी हालत ख़राब हो गई तो हमने ये वाली वॉशिंग मशीन पसंद देख की है। ठीक है, ये वाली है। और जो यहाँ पे जो एम्प्लॉई है वो भी आप उन्होंने सब्सक्राइब कर लिया तो अब डेमो देने जा रहे हैं। हाँ, IFB की मशीन रहेगी, ये रहेगा मॉडल आपका फेवरेट मॉडल रहेगा AI वाला। काफ़ी अच्छी रहेगी, काफ़ी अच्छी है कि रनिंग थोड़ा अच्छा हो जाएगा। गर्म पानी वाला नहीं है, पानी वाला ठीक है। तो उसमें नॉर्मल पानी का है, गर्म मिट्टी का पानी। गर्म पानी का इतना यूज़ नहीं होता है क्या? यूज़ कोई ऐसा? हाँ, ऐसे भी हमने वो लगाएंगे, गीज़र लगा लेंगे, वो ऑटोमेटिक गर्म करके डाल देंगे। और अभी हमने वॉशिंग मशीन ले ली है क्रोमा से और अभी एड्रेस बता रहे हैं, वहाँ पे एड्रेस सेव कर रहे हैं। और IFB का हमने वॉशिंग मशीन ली है जो कि सर ने बताया बहुत अच्छी है, तो देखते हैं। इसमें जो है वॉशिंग मशीन में हमने ये वाली ली है, इसमें 4 साल तो पूरी मशीन की वारंटी है, पूरी कहीं कुछ भी गड़बड़ होती है 4 साल पूरी मशीन की वारंटी। कोई बटन हो कुछ भी है, कोई फीचर्स नहीं चल रहा है तो सही हो जाएगा। 10 ईयर्स मोटर वारंटी है, 10 ईयर्स स्पेस सपोर्ट 100%। तो हमने ले लिया। और बिलिंग जो कर रहे हैं, हाँ थोड़ा घर के लिए वो थोड़ा, और बिलिंग जो है वो मैं नहीं कर रहा हूँ, बिलिंग फर्स्ट संगीता कर रही है, वो अपनी तरफ से कर रही है पेमेंट जाते हुए। ये क्यों दिखा रहे हो? उल्टा देखो, पागल हो गए तुम। 19,742 पेमेंट जाते हुए। और ये वॉशिंग मशीन आज शाम तक या कल सुबह तक डिलीवर हो जाएगी हमारे एड्रेस पे। वो पूरा सेटअप करके जाएगा, आएगा जो बंदा पूरा सेटअप करके जाएगा वॉशिंग मशीन को। मशीन हमने यहाँ से ले ली है और उसके बाद अब हम लोग इसका सेटअप करेंगे और सेटअप भी हमें देखना है। और हम घर जा रहे हैं। अब ये जो वॉशिंग मशीन है वो कल तक डिलीवर हो जाएगी। कल तक हमारा सेटअप हो जाएगा, उसको देखते हैं कैसे सेटअप होगा। तो सेमी लेनी थी, पहले सेमी का बनता और उसके बाद फिर उसके सारे फीचर्स देखते हैं ऑटोमेटिकली। ये इस बार ऑटोमेटिकली यूज़ करते हैं। अब वो देख रहे हैं क्या होगी। अब वॉशिंग मशीन ख़रीदने के बाद हम जा रहे हैं जूडियो में थोड़ा कपड़े लेने के लिए। अंदर में भी अंदर कैमरा अलाउड ना हो तो हम दिखा ना पाए, तो बाहर से ही हम दिखा देते हैं थोड़ा जूडियो में जाते हुए। और ये सामने ही क्रोमा है, सामने ही मार्केट के सामने ही और जूडियो है। ये अंबानी का जूडियो। अभी हम टाटा, अच्छा टाटा से होके अब टाटा में क्रोमा में गए थे, उसके बाद अंबानी के उसमें शोरूम में जा रहे हैं हम कपड़ा। क्या बात है, बड़े बड़े हस्तियों के शोरूम में जा रहे हैं। तो अंदर में भी अलाउड ना हम तो दिखा ना पाएँ, तो ठीक है देखते हैं, कोशिश करते हैं अगर अंदर अलाउड हो तो दिखाएंगे। अंदर जूडियो के अंदर आ गए। बहुत ही चीप 299 की कुर्तियाँ, बहुत ही सस्ती। मुझे सियांसी की टी शर्ट बहुत अच्छी लग रही है, मेरा मन कर रहा है लेने का।
ये क्या नया कर लोगे क्या? ये अच्छा नहीं लग रहा है। क्या हुआ? अभी तक पसंद नहीं आया तो बाद में ले लेना यहाँ से आके। मुझे अपनी चप्पल देखनी है। बाद में ले लेना, टाइम नहीं है, मेरा ऑफिस चल रहा है। अब बाद में ले लेना, अभी बहुत लेट हो रहे हैं, ठीक है? बाद में शॉपिंग कर लो, ठीक है? आगे पैंट लेके और देखो ये ऐसा टॉप बर्थडे पे। ठीक है, अगली बार देखेंगे हम। अभी लेट हो रहे हैं, शॉपिंग बाद में आके कर लेंगे। कल सैटरडे है, कल आके कर लेना, ठीक है? और आज हमने देख लिया है, अब लेट हो रहा है, मेरा ऑफिस चल रहा है, तो हम कल आके शॉपिंग कर लेंगे दोबारा आके। चल सैटरडे और संडे है, कल शॉपिंग कर लेना। तो हम लेट हो रहे हैं, इसलिए शॉपिंग यहीं पे हम क्लोज़ कर रहे हैं। अभी हमने खरीदा नहीं जूडियो में, दोबारा आएंगे, दोबारा कर लेंगे। हमारे घर के पास ही है, कोई दूर नहीं ज़्यादा, लगभग 1-2 किलोमीटर है, ठीक है? हम चल और हम ऐसे ही आ गए। अभी हमने कुछ नहीं परचेज किया, हमने देख लिया, कोई दिक्कत नहीं है। हम कल दोबारा खरीदेंगे, ये नेक्स्ट वीडियो में दिखाएंगे आपको। ओके। सियांसी का बर्थडे भी आ रहा है, तो हम बर्थडे के लिए भी उसकी ड्रेस खरीदनी है, ठीक है? बारिश नहीं हो रही क्या? ये शेरनी के लिए ना अपनी वाली को कुछ इस तरह का मिलता इतनी ले पाएंगे क्या? अपनी इसी को सही करवा देंगे हमें, इसी को। इतनी महंगी वॉशिंग मशीन लेंगे हम। है। ये तो पीछे ही पड़ी है दिव्यांश। दिव्यांश पीछे ही पड़ी है। 25-30 हज़ार की बैठ रही है। सैमी वाली शांसी जो थी ना, सैमी की, अब तुम बताओ। सैमी वाली ले, वो भी बहुत सुंदर सुंदर सी है। मैं तो सोच रहा कोई मत लो, इतनी महंगी अपने लिए से करवा लेते हैं। कल देखा है, कल महंगी बहुत प्राइस, इतना महंगा नहीं। तुम चलना शांसी, कल सैमी वाली दिखाएंगे तुम्हें। वो बहुत सुंदर है, मगर बहुत अच्छी है। इतनी बड़ी सी, इतना सुंदर से उसका वो क्या क्या जूडियो में चले गए। है। कुछ नहीं लिया, जूडियो में भी नहीं लेके तो आते कुछ तो। जूडियो में इतने सुंदर सुंदर थे। नहीं नहीं नहीं, मेरा टाइम है, मेरा ऑफिस है, मेरा ये है, मेरा वो है, करने क्या कहते हैं अपने। सारा टाइम बर्बाद करवा दिया। मेरा बंद हो गया क्या? मेरा बंद हो गया है। बस कर बंद कर। क्या राधा कृष्ण नहीं भाई इतने गाने से नहाके नहाने चली गया था। मैं नहा के आया, मैंने चला रखे थे, फिर मैं कितना माइंड रिलैक्स मिलता है। मेरा लैपटॉप भी बंद हो गया। मैंने वर्क भी कर दिया सारा। मुझे तो पता नहीं, बॉस मेरा कॉल कर रहा होगा, मुझे बताइए। सारा वर्क होमवर्क कर दिया। तो सरप्राइज देना चाहते हैं, हमने ना वॉशिंग मशीन हमने नहीं लिया है। तो सियांसी एक सरप्राइज देना चाहते हैं। हमने ना जो फ्रंट विंडो वाली वो हमने जो पुरानी वाली है ना, वॉशिंग मशीन वही ली है। क्योंकि यार वो बहुत ही महंगी पड़ रही थी ऑटोमेटिक वाली, इतना पैसा हमको नहीं था। किसी नॉर्मल वाली हमने ऑर्डर करती है रात। ये ऑर्डर अरे बहुत गंदी थी, एकदम ऐसे लग रहा है टूटी जाएगी जैसे। क्या? देखो, हमने ऑटोमेटिक ही ऑर्डर कर दिया। तुम्हारे में ये नहीं है कॉपीराइट? ऑटोमेटिक ऑर्डर कर दिया हमने। ऑटोमेटिक। देखो कितने के प्राइस देखो। हाँ प्राइस 19,000 चाहिए। ऑटोमेटिक है। पेमेंट पता है किससे की है? मम्मी ने की है। क्यों मम्मी क्या? नहीं ले सकती? क्या हुआ? मम्मी नहीं ले सकती? बताओ। अच्छा नहीं लगा क्या शांसी? अलग ही मिलेगा। हाँ, जैसी मम्मी ने पेमेंट दिया तुम्हें अच्छा नहीं लगा? क्यों? कल आएगी। समझदार हो या तुम। सुबह ही आ जाएगी। बेचारी मम्मी नहीं देख पाएगी, तब आती हुई मम्मी स्कूल में होंगी। यार मैं तो स्कूल कल तो 6 बजे अकेडमी है। सुबह 6 बजे। सुबह नहीं, रात के 6 बजे। सैटरडे तो 6 बजे होती है।